हेलो एवरीवन, मेरा नाम है जयमीन। तो आज हम लोग इस इनोवा में टाइमिंग बेल्ट और वाटर पम्प बेल्ट को रिप्लेस करेंगे। तो सबसे पहले जो ये टाइमिंग बेल्ट का कवर आता है उसको हम लोग निकाल देंगे। 6 से 7 बोल्ट का आता है, तो उसको हम लोग निकाल के टाइमिंग बेल्ट ऐसे बाहर आ जाएगा। आप इसकी कंडीशन देख सकते हो। अभी बेल्ट है वो ओपन है, वो हो चुका है। अभी आप देख सकते हो पूरा बेल्ट को हमने बाहर निकाल दिया है। उसके बाद हमारी गाड़ी का अभी जो बेल्ट है वो बेल्ट लगाने की प्रोसीजर है वो शुरू हो चुकी है। तो इसमें क्या है, टाइमिंग को मैच करना रहता है, ऊपर और नीचे दोनों साइड से टाइमिंग को मैच करके बाद में इसको फिटिंग करने का होता है। तो हमने ये भी इसका टेंशनर भी ला दिया, तो क्या प्रेशर बेल्ट में बनाए रखे और बेल्ट है वो लूज़ ना रहे। तो अभी यहाँ से हमने इसका टाइमिंग है वो मैच कर दिया, आप जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हो। इसका टाइमिंग है वो परफेक्ट सेट हो जाने के बाद हमने इसको प्रॉपर तरीके से टाइट कर दिया, ताकि बेल्ट है उसकी पोजीशन में आ जाए और बिल्कुल है वो स्लिप ना मारे। बेल्ट हमारे लगाने की प्रोसीजर है वो ख़त्म हो चुकी है। तो इसका कवर है वो बहुत ख़राब कंडीशन में था, तो उसको भी पानी लगा के क्लीन कर दिया और इसको फिट कर दिया वापस से। उसके बाद हमारा वाटर पंप का बेल्ट है वो भी हमको डालने का था, तो वाटर पंप का बेल्ट हम लोग लेके आए और इसको न्यू इंस्टॉल कर देंगे। ये 1 लाख किलोमीटर तक चल चुका था दोनों बेल्ट, तो हमने दोनों ही बेल्ट एक साथ में ही चेंज कर दिए। तो आई होप कि आपको ये इनोवा का वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना और फॉलो कर देना। मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ।